ये देखना कितनी बड़ी ढिलाई है। अरे हट ना यार। सॉरी यार। जाओ इधर से। देख लो यार गलती से लग गया यार, मैंने उस तरीके से थोड़ी ना मारा यार। उसी तरीके से मारा था। यार मैं बहुत गौर से टीवी देख रहा था, तूने एकदम अचानक से बीच में फोन अड़ा दिया। तो थप्पड़ मारोगे? तो थप्पड़ कहाँ मारा मैंने? थप्पड़ ही तो मारा है, और कैसे मारते थप्पड़? और आप तो रुकने को भी तो बोल सकते थे। तो रुकने की बोल रहा था यार मैं। तुम्हारे पापा तुम्हारी मम्मी को ऐसे रोकते हैं थप्पड़ मार के? तुम अपनी बहन को ऐसे रोकते हो थप्पड़ मार के? यार वो मैं तो तुझे। रुक जा बेटा, मैं संकट मोचन हनुमान हूँ, मैं तेरे सभी संकट दूर कर दूंगा। तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में जय श्री राम लिख कर जरूर जाना।